पौराणिक कथाओं के मुताबिक माता पार्वती को भगवान शिव से शादी करने के लिए कठिन तपस्या करनी पड़ी थी। माता पार्वती की मां मैनावती ने शिव पार्वती के विवाह से साफ इनकार कर दिया था। तब पार्वती जी ने शिव जी से प्रार्थना की कि वे विवाह के रीति रिवाजों को ध्यान में रखते हुए तैयार हो जाएं। देवताओं ने शिव जी का श्रृंगार किया और इसके बाद शिव जी का सुंदर दिव्य रूप देख सभी प्रसन्न हुए। फिर माता पार्वती और शिव जी का विवाह हुआ। तो आइए आप सभी को आकाश एके की संगीत के माध्यम से भोलेनाथ और माता पार्वती के विवाह की ओर ले चलते हैं। हर हर महादेव देव देव। निराले दूल्हे में मतवाले दूल्हे में सज रहे, अरे हाँ हाँ सज रहे रे। AK प्याला
8K.